ঠিকঠাক শ্রোতা অজ্ঞান অতিমীরান্ধস্য জ্ঞানাঞ্জন শালাকয়া চস্মুরুর্মিলিতং যেন তস্ময়ে শ্রীগুরবে নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপা সিন্ধুভৈঃ পতিতানাম পাবনেভ্য বৈষ্ণবেভ্য নমঃ নমঃ। সর্বাগ্রে আরাধ্যতম বৈষ্ণব কুলচূড়ামণি নিত্য লীলা প্রবিষ্ট বিষ্ণুপাদ অষ্টোত্তর শত শ্রীমদ ভক্তি বেদান্ত গুরুদেব বামন গোস্বামী মহারাজের চরণ কমলে অসংখ্য কোটি দণ্ডবত প্রণাম। তৎপশ্চাৎ ভক্তি বেদান্ত পরিব্রাজকাচার্য নারায়ণ গোস্বামী মহারাজের চরণ কমলে অসংখ্য কোটি দণ্ডবত প্রণাম। তৎপশ্চাৎ ভক্তি বেদান্ত তীর্থ মহারাজ মাধব মহারাজ বোন মহারাজ শ্রীধর মহারাজ অন্যান্য ত্রিদণ্ডী পাদগণ মাতা ও ভগিনীগণের চরণে যথাযোগ্য দণ্ডবত প্রণাম। বললে আমার সময় চলে যাবে। গতকাল ডানঘাটি যে লীলাগুলো প্রকাশ করেছেন বৈষ্ণবগণ, তার মধ্যে কিছু কিছু সময়ের জন্য ছেড়ে দিয়েছে। এটা মধুর রসের লীলা, সেই জন্য মধু প্রথমে পান করিয়ে তারপরে আমি নৌকায় তুলব। ডানঘাটিতে শ্রীকৃষ্ণ আজকের মালি হয়ে বসে আছে কোথায়, ওই গিরিরাজের প্রথম যখন থেকে আমরা ওইখান থেকে প্রণাম করে ওই গিরিরাজের ওখানে দান, আর ওই দান ঘাটি থেকে কৃষ্ণ ওখানে মালি হয়ে আছে, এদিকে সখীরা আর রাধারানী ফুল তুলছে। কৃষ্ণ বলছে কিরে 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 কিরে, এই সেই রোজ রোজ ফুল তুলে পালাও, আজকে ধরেছি তোমাদের আজকের কারাগারে দেব। রাধারানী বলছে কে, আমরা রোজ রোজ তো ফুল তুলি, তাহলে আজকের কেন এমন করি, আমরা দেবতার জন্যে ফুল তুলি তার পূজার জন্যে, আর তুমি কেন এসে এরকম বলছো। বলছে দেখতে তো বেশ সুন্দর, এত সুন্দর এত রূপের জ্যোতি, মনে হচ্ছে রাজকুমারী রাজরানী কিংবা দেবী, তা তোমার একটা গুণ নেই, তুমি চুরি করছো ফুল। বলছে চুরি করছি কোথায়, ও চুরি করো নেই, তা গাছের ডালগুলো ভেঙেছো কেন, এ গাছগুলো ক্ষতি করেছে, তাই তোমাদের আজকের আমি এই কারাগারে রেখে দেব। রাধারানী বুঝতে ইঙ্গিত করছে তোমাকে চুম্বন আলিঙ্গন করব। রাধারানী একটু বক্র দৃষ্টি থেকে কটাক্ষ করে বলছে, বক্র দৃষ্টি কেমন জানেন, ট্যারা করে দাঁতের দাঁত চেপে বলছে, তুমি দেখেছো বেজি আর নেউ সাপ, সাপ যখন দেখে বেজি ওকে মাছ থেকে কেটে দেয়, কেটে দিয়ে ওর মাঝে থেকে মাংস খেয়ে আবার জুড়ে দিয়ে দেয়, আমরাও সেই রকম তোমার মাঝে কেটে রই তোমার দাঁত দিয়ে কেটে, তার মানে তোমার অধরটা কেটে দেব, আর আমাদের অধর অমৃত দিয়ে ওটা প্রলেপ দিয়ে, এটা মধুরন গৌর প্রেমানন্দে হরি হরি বলো। ওই দান ঘাটিতে এসে আমি এখন নৌকা বিলাসে ঢুকবো, ওরে সব সখীরে পার করিতে নেব আনা রাধা সখীর পার করিতে নেব কানের সোনা, ও চিকন গোয়ালি ও চিকন গোয়ালি রসের বিনোদিনী, আর মথুরাতে পেঁচ দুধ মিশাইয়া পানি গো চিকন গোয়ালিনী, ও চিকন গোয়ালিনি রসের বিনোদিনী, মথুরাতে পেঁচ দুধ মিশাইয়া পানি গো চিকন গোয়ালিনী। কৃষ্ণ নাচতেছে কিরকম, ও চিকন গোয়ালিনী ও রসের বিনোদিনী, মথুরা দেবে চতুগ্র মিশাইয়া পানি
গো জীবন গোয়ালি, নীতি নীতি যাও গো রাধে আমারে ভাড়াইয়া, দধির ভাঙ্গ ভেঙে দেব ওরে দধির ভাঙ্গ ভেঙে দেব, লইব লুটি আগো হচি গন গোয়ালিনী। ওরে মাঝি আমাদের পার করে দাও, আরে পার করে দেব আমার ভাঁজোরা নৌকো, যোগ মাসির দ্বারায় একটা ভাঁজোরা নৌকো নিয়ে এসেছে, অনেকদিন রাধারানীর সঙ্গে মিলিত হতে পারেনি, তাই ধরেছে জল তরঙ্গের খেলা খেলবে, দাঁড়ায় দাঁড়ায় প্রেম করছে এবার জলে প্রেম করবে, তাই নৌকোয় চাপিয়ে দিয়েছে, আর চাপায়নি বলছে এক একজন করে, আমার নৌকাটা তো হালকা আর তোমরা এতগুলো একজন একজন, তার মানে রাধারানীকে তুলতে পারলে একবার ছো করে নিয়ে চলে যাবে, বলছে তাহলে একজন একজন পার করবে, হ্যাঁ একজন একজন, বললো আমরা তো হালকা আছি, বল হালকা তোমাদের দধির ভাণ্ড এতগুলো, তবে দেখো পার করতে পারি, কিন্তু মাছ দরিয়ায় গিয়ে যদি ইদিক উদিক হয় আমি তখন জানি না, তো আস্তে আস্তে সব তুলে নিয়েছে। এই তো মধুর রসের লীলা, তার মানে কৃষ্ণ সরাসরি রাধাকে আলিঙ্গন কেমন করে করবে, নৌকা ছাড়া হবে না তো, লাফ কেটে পড়লে জানতে পারে ধরতে পারবে, ইঙ্গিতে আকার ইঙ্গিতে মিলিত হবে, তারে মাঝে বসিয়ে দিয়ে দুদিকে পা দিয়ে দোলাচ্ছে, তখন কবিগণ আরে বাঁচাও, রাধারানী বলছে বাঁচাও, কৃষ্ণ তখন বেশ দোলাচ্ছে দাঁড়াও, আরে কেন এমন বায়ু হলো আর কেমন এমন করে হাওয়ায় দোল দিচ্ছে আমি তো বুঝতে পারছি না, ও আকাশে মেঘ করেছি গো, প্রলয় কাণ্ড, কেন জানো তোমাদের মাথার কালো চুল না, ওই চুলগুলো আর মেঘ ধরে নিয়ে আকর্ষণ করে আরো মেঘ ঘনীভূত হয়েছে, বৃষ্টি হবে ঝড় হবে, তাহলে আমরা কি করবো, বলো দয়ের ভাঁড় তোমাদের মাথায় ঢেলে দেব, দিলে ওই চুলগুলো কালো হয়ে যাবে সাদা হয়ে যাবে, সখীরা তখন বলছে এ মাঝি ভালো নয়, কি ভালো নয়, আমার বাপ পুরুষ সব এই রকম ভাবে মাঝি গিরি করেছে আমি ভালো নয়, পরে পরে বুঝবে একটু দেরি করো, আরো দোলাচ্ছে, যখন দোলাচ্ছে রাধারানী বলছে ও খকিরে আমার হেদা দইয়ের ভাঁড়টা যে চলে গেল ছিটকে, বলে তুই ভালো করে ধর, কৃষ্ণ এমন দোলাচ্ছে রাধানে ছিটকে এসে কৃষ্ণকে জড়িয়ে ধরেছে, আর জয় জয় রাধা কৃষ্ণে যুগল মিলন আরতি করয়ে ললি তাদি সখীগণ। এই যে লীলা, কেউ কেউ বলিস এর মায় কোথায় পেল রে, এরে চুরি করে নেই, সব গ্রন্থে আছে, সব গ্রন্থ আহরণ করো তবে পাবে, আর না গ্রন্থ আহরণ করে টিভি দেখবো ভিডিও দেখবো মোবাইলের নেটে ওসব রসতত্ত্ব হবে না, রসতত্ত্ব জ্ঞান থাকা চাই, বাঞ্ছা কল্প তরু হস্য কৃপা সিন্ধু, না কম করে দিলে সিদ্ধার মহারাজ। হরে কৃষ্ণ ওম জ্ঞান তিমিরাম দস্য জ্ঞানাঞ্জন শলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ, গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায় ঐস্তদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ ভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। শ্রী কৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ, বল হরে কৃষ্ণ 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 হরি হরে, হরে রাম হরে রাম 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 হরি, বার জোর করে বল হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম হরে রাম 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 হরে হরে। হম লোক গুরু বৈষ্ণব কা আনুগত্য মে শ্রী গিরিরাজ গোবর্ধন দর্শন করতে করতে অভি যাহা পর পৌঁছে হে উপস্থিত হুয়ে হে, আপ লোগো নে শ্রবণ কিয়া, এই যো গিরিরাজ গোবর্ধন হে
कहते जहां पर प्रमद मदन लीला कंदरे कंदरते, जहां पर कृष्णन की ऐसे कोई कंदरा नहीं, ऐसे कोई कुंज नहीं, जहां पर कृष्ण मधुराती मधुर उन्होंने लीला नहीं किया, संपूर्ण ये लीला के उत्तम प्रभु इधर आ जाओ, अंग्रेजी में बोले उत्तम महाराज, इसलिए ऐसे कोई लीला स्थली नहीं, यहाँ पर अद्भुत लीला ठाकुर ने किया है। इसलिए अभी जहाँ पर हम पहुंचे हैं ये स्थान, यहाँ पर श्री आप लोगों ने श्री चकलेश्वर महादेव का दर्शन किया, ये जो जितने सारे धाम में शंकर जी को जरूर दर्शन करोगे, काम्यवन में जाओ काम्यश्वर महादेव, जब श्री वृंदावन में जाओ श्री गोपीश्वर महादेव, मथुरा में जाओ श्री भूतेश्वर महादेव, और गिरिराज गोवर्धन में ये श्री चकलेश्वर महादेव है। इसलिए यही चकलेश्वर नाम इनका क्यों हुआ, बोले जिस समय इंद्र ने बारी वर्षण किया, अभी जब इंद्र ने जब बारी वर्षण की, इतने में सारे ब्रजवासियों के ऊपर में जब घोर विपद पड़ी, इतने में कृष्ण ने श्री गिरिराज गोवर्धन को कृष्ण ने उठा लिया, बोले श्री गिरिराज महाराज की, और जितने ब्रजवासी सब के सब श्री गिरिराज की तलहटी में आ गए, और तलहटी में आकर के कृष्ण के मुख दर्शन कर रहे हैं, बड़े आनंद में हैं, बड़े आनंद में यहाँ पर रह रहे थे सब के सब। कोई कोई प्रश्न करते हैं, कृष्ण 7 दिन तक गिरिराज उठा लिया, अब ब्रजवासी 7 दिन तक क्या नाच कीर्तन करते रहे, क्या उनको नींद भी आई नहीं, क्या 7 दिन तक गिरिराज की तलहटी में नाच कूद करते रहे, उनको 7 दिन बिता कैसे। अगर हमें बोलो ना 1 घंटा खड़े हो जाओ, हमारा प्यार दर्द हो जाता है, लेकिन फिर ब्रजवासी 7 दिन तक कैसे गिरिराज की तलहटी में कैसे बिताया, कहते वहां पर बताते हैं सबके सब कृष्ण का मुख दर्शन कर रहे थे। कृष्ण के मुख दर्शन करते समय श्री रूप गोस्वामी कहते हैं कृष्ण के अंदर में 4 माधुर्य है, कहते उसमें 1 माधुर्य है प्रेम माधुर्य, जिसको रूप गोस्वामी कहते प्रेम माधुर्य में उन्होंने उदाहरण दिया है। पहला उदाहरण दिया कृष्ण जब गोचारण करते हुए आते हैं और बड़ी मीठी मीठी प्यारी प्यारी कृष्ण बंसुरी बजाते हैं, और बंसी ध्वनि सुन करके जितने ब्रजवासी सवेरे कृष्ण गए थे और शाम को आ रहे हैं, अभी सारा दिन कृष्ण का दर्शन नहीं मिला, सारे ब्रजवासी आ करके हैं अपना गोपियां अपना घूंघट उठा कर कृष्ण की मुख दर्शन करते हैं। कृष्ण का मुख जब दर्शन करते हैं, आंखों का जो पलक झपती है वो पता नहीं चलता कितने जल्दी झपती है, लेकिन गोपियां क्या कहती हैं, बोले त्रुटि जोगायते त्वांगमपश्यताम कोटिला कोंतलाम श्रीमुखम चते चढ़ाओ दीक्षताम पाच्मकी दृशाम कोटिल गोंतलाम श्रीमुखम चते। गोपियां कहती हैं ब्रह्मा को, गोपियां निंदा करते हैं, कहते ब्रह्मा को तो सृजन करना आता ही नहीं, कृष्ण कितने सुंदर कितने प्यारे हैं, और उनको दर्शन करने के लिए तुमने 2 आंख दे दिया, फिर 2 आंख में बीच बीच में फिर ये पलक झपती है, पलक झपती है इतनी जल्दी पता नहीं चलता है, लेकिन गोपियां क्या कहती है, बोले त्रुटि जुगायते त्वांगमपश्यताम, हे श्याम सुंदर तेरे को दर्शन किए बगैर करोड़ जुग बीत गया। कहते एक उदाहरण, दूसरा उदाहरण देते हैं, देखना आनंद में समय पता नहीं चलता, लेकिन दुख में एक पल पल बीतना बड़ा कठिन है, लेकिन यहाँ पर गोपियां क्या कर रही थी, कृष्ण के मुख दर्शन कर रही थी। दूसरा उदाहरण देते हैं, कृष्ण जब रासलीला करते हैं वो ब्रह्मा का 1 रात्रि तक 1000 चतुर्जगत को रासलीला किया, लेकिन गोपियों को लगा कैसे अभी आए और अभी अभी खत्म हो गया। इसलिए जब ब्रज गोपियां कृष्ण की मुख दर्शन कर रहे थे, सारे ब्रजवासी कृष्ण की मुख दर्शन करते हुए हैं, जब गोपियों को ब्रह्मा का 1 दिन उनको ब्रह्मा जैसे 100 चतुर्जगर बीत सकता है, पर 7 दिन कैसे बीत नहीं जाएगा। इसलिए आनंद में सबके सब वहां पर आनंद में कीर्तन कर रहे थे। इतने में जब आकाश से बारिश हो रही थी, इतने में श्री शंकर जी, इनका नाम चक्रेश्वर महादेव है, चक्रेश्वर मतलब क्या, चक्र जस ईश्वर सहेव चक्रेश्वर, चक्र जिनका ईश्वर है, चक्रधारी जिनका ईश्वर है, इसलिए उन्होंने
भगवान को प्रार्थना किया, ठाकुर जी अभी ये ब्रजवासियों को ऊपर में बड़ा विपत्ति, भारी विपत्ति आई है, इसलिए आप इनको रक्षा करो। इतने में कृष्ण अपना सुदर्शन चक्र को उन्होंने भेज दिया। सुदर्शन चक्र ने करोड़ सूर्य के तेज को प्रकाश करते हुए आकाश में जितने बारिश आई, सारे बारिश को उन्होंने क्या किया, सबके सब ऊपर में सुखा दिया। कभी ये कारण बताते हैं, कभी कभी शंकर जी, जब श्री शंकर जी उनका दो स्वरूप, एक रुद्र स्वरूप और एक सदाशिव स्वरूप में, जब श्री शंकर जी सदाशिव स्वरूप होते हैं उनका भी चक्र होता है। इसलिए मानव चक्रों का आदेश दिया तुमने, ये ब्रजवासियों को रक्षा करके, तो ये एक अर्थ है। कि दूसरा बताए, बोले भैया इतना पानी गया कहाँ। दूसरा कारण बताया, श्री अनंत देव ने चारों तरफ में वेष्टित हो गया, एकदम चारी तरफ में घेर गए, घेर करके बांध बांध दिए सबके से, पानी को यहीं रोक लिया। तीसरा कारण, कभी भक्त लोग कहते हैं, बोले जिस समय कभी त्रेता युग में जो माता सीता को भगवान राम ने उधार करके लाए, अभी सीता माता जी सोच रही है भैया संतों के आशीर्वाद से मैंने लंका से आया, कभी संतों सेवा थोड़ी करनी चाहिए। तो कभी कभी राम को बोलते हैं, कभी कभी संतों को थोड़ा बुला दो, इच्छा करता है कभी पूरी हलवा थोड़ा सब्जी बनाकर खिलाओ, लेकिन संत लोग तो थोड़ी भोजन करते हैं, इनका पेट भर जाता है, भले आनंद नहीं आता है, दो चार पूरी से पेट भर जाती है, ऐसे संतों सेवा करके मेरे को आनंद तृप्त नहीं हो पा रहा है, इसलिए ऐसे कभी संतों को बुलाओ जैसे खिला करके आनंद आए। उन्होंने अगस्त ऋषि को बुलाए, अब पता है जो संपूर्ण समुद्र को पानी को चूल भर में उन्होंने पान कर लिया। बोले ऋषिवर थोड़ी सी क्या दिखा देना, जादू दिखा देना। मैया सीता ने उनकी सेवा करते करते पूरी रख करके जाए तो सब्जी लाते, पूरी खत्म, और सब्जी लग करके हलवा लाए तो सब्जी खत्म, और जब पूरी लेने के लिए जाते हैं हलवा खत्म। मैया सीता तो सेवा करते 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 करते, बोले ये कैसे बाबा पेट ही नहीं भर रहा है इनकी, हैं। इसलिए उन्होंने सारी रीति सिद्धियों को बुला दिए, बोले थोड़ी सी आ जाओ, सारे रीति सिद्धि सबके सब लग गए, लेकिन सबके सब खाना बनाने लग गए, लेकिन बाबा का और पेट नहीं भरता है। जो समुद्र पानी पर चूल भर में पी ले उनके लिए क्या कुछ नहीं। मैया सीता तो सवेरे से ले शाम तक उनकी शरीर से पसीना पसीना बहने लग गई, बोले हे भगवान कहाँ से बाबा को लेकर आ गए, इनका पेट नहीं भर रहा है। इतने भगवान राम ने कहा बाबा अभी काम हो गया है, अभी खाना बंद करो, देखो अभी तो आपको भोजन करा दिया, अभी जब जरूरत पड़ा ना फिर तो आपको बुला दूंगा, फिर आपको पानी मिलाने के लिए फिर याद कर लूंगा। जिस समय इंद्र ने भारी वर्षण कराया, बोले बाबा आ जाओ, एक अवतार में तो आपको हमने पूरी हलवा और हमने आपके सब्जी खिलाई, अभी एक अवतार में कृष्ण अवतार आपको भी मैं पानी पिलाऊंगा। कहते श्री अगस्त ऋषि आ गए, आकर के एक कोण में अंजलि बांध करे उन्होंने खड़े हो गए, और जितने बारिश हुई और अगस्त ऋषि ने क्या किया, सबके सब पानियों को उन्होंने पान कर लिया। इसलिए कहते ये चकलेश्वर महादेव अपने पास में देखा श्री सनातन गोस्वामी का भजन कुटीरी है, यहीं पर श्री सनातन गोस्वामी को साथ में शंकर जी की बड़ी उनकी संबंध थी, इसलिए ये चीज हमारे भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज के अंदर में ये चीज दिखाई पड़ता है। जैसे शिवरात्रि आए ना महाराज जी, हमारे श्री महाराज जी शिवरात्रि व्रत को विशेष महत्व देते थे, इनकी भी शंकर जी को साथ में विशेष उनकी कृपा प्राप्त हुई। इसलिए यहीं पर श्री सनातन गोस्वामी जहां जाते थे, जब कामेश्वर में जाते थे कामेश्वर महादेव के पास में रहते थे, श्री मथुरा गए थे श्री भूतेश्वर, चकलेश्वर यहाँ पर गोवर्धन में आए थे श्री चकलेश्वर पास में, और वृंदावन में जाए थे श्री गोपेश्वर और बनखंडी महादेव को दर्शन करते थे। जब यहीं पर रहते थे, अभी यहीं पर रहते रहते शंकर जी को ऊपर में दूध दही और सबके सब पंचामृत डालते हैं, अभी जहां पर गंधा होगा वहां पर तो मच्छर होएंगे। शंकर सनातन गोस्वामी बैठ करके जब भजन करते थे, ये मच्छर बड़े तंग करता है। इतने में सनातन गोस्वामी बोले बाबा मेरे रहना यहाँ कठिन। बोले क्या हो गया, बोले यहाँ पर बहुत मच्छर तंग करते हैं भैया, और हम कहीं जा रहे हैं। इतने में श्री चकलेश्वर महादेव ने कहा मैं आपको वरदान देता हूँ, आज से कभी यहाँ पर मच्छर नहीं होंगे, कभी यहाँ मच्छर नहीं होंगे, अभी भी यहाँ पर भले ही जितने गंदे की क्यों नहीं हो जाए, लेकिन यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होते हैं। श्री शंकर जी ये सनातन गोस्वामी का संग क्यों प्रार्थना करते हैं, कारण है शंकर जी कौन है, कहते शंकर जी वैष्णवानाम यथा संभो।
इसलिए से तुलसीदास जी कहते हैं शिव सम को रघुपति प्रतधारी, मतलब शंकर जी के बराबर जगत में रघुपति का व्रत कौन धारण कर सकते हैं। इसलिए श्री शंकर जी पंचमुखे राम नाम गान त्रिपुरारी, महामंत्र जयी जपत महेशा काशी मुक्ति हेतु उपदेशा। ये पंचमुख में शंकर जी क्या करते हैं, बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम। हर समय हरि नाम करते हैं शंकर जी। और श्री सनातन गोस्वामी कौन है, कहते ये कृष्ण लीला में ये लवंग मंजरी है, ये लवंग मंजरी है। शंकर जी के हृदय में भी वासना, क्या वासना है, इसलिए शंकर जी जब श्री रासलीला में प्रवेश करना दर्शन करना चाहते हैं, उनका तो कुलचा मारकर वहां से निकाल दिया शंकर जी को, वो निकाल दिया। इनके हृदय में भी किस भावना है, ब्रज रस की भाव है। और सनातन गोस्वामी कौन है, श्री लवंग मंजरी, कृष्ण लीला में ये लवंग मंजरी। कहते ना कृष्ण रस भाविता मति क्रियताम कुतत यदि लभ्यते तत्र लौल मूल्य मेघलम कोटि सुकृति अपि न लभ्यते। कृष्ण भक्त रस में और कृष्ण भक्ति रस में जो भाविता, अगर राधा रानी की रस भाव में किसका मति अगर हो तो है, अगर राधा जी के प्रेम को अगर कोई पाना चाहते है ना, क्या करना पड़ेगा, ऐसे जो राधा रानी की जो अनुचरी है, राधा रानी का जो दास्य भाव में जो डूबा हुआ है, अगर ऐसे भक्तों का संग करना क्या होगा, धीरे धीरे उनका भाव भी आपके अंदर में ये संक्रमित तो होगा। इसलिए शंकर भी ये सनातन गोस्वामी लगभग मंजरी है, यानी कि संग के लिए लालायते है। बोले आज से मैं अभिशाप देता हूँ, यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होगा, तब से यहाँ पर कभी मच्छर नहीं होता है। कहते ये वह स्थान है जब श्री सनातन गोस्वामी रोज श्री गिरिराज गोवर्धन की ये परिक्रमा करते थे। परिक्रमा करते हुए जाकर के श्री मथुरा से माधुपुरी और वृंदावन में जाकर के भोजन करते थे। जब श्री सनातन गोस्वामी परिक्रमा करते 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 यहीं पर आए हैं, यहीं पर आते ही बहुत कड़क धूप था, उन्होंने यहीं पर आकर के वृक्ष को नीचे श्री सनातन गोस्वामी बैठ गए। जब बैठ गए यहीं पर ही कृष्ण स्वयं बलराम स्वयं प्रकट हुए, बोले बाबा सारा जीवन तुमने परिक्रमा लगाई, अभी वृद्ध हो गए हो, अभी इतने परिश्रम करने का कोई जरूरत नहीं, अभी वृंदावन में रहो और अपना साधन भजन करो। लेकिन सनातन गोस्वामी मानने के लिए तैयार नहीं, बोले नहीं जब तक मैं जिंदा रहूंगा तब तक गिरिराज परिक्रमा में लगाऊंगा। बोले क्यों लगाएंगे भैया, हम लोग क्या करते हैं, अगर कोई ज्यादा परिश्रम हो ना, हम तो अपना साधन वजन को भी हरिनाम करना, अपना साधन वजन को हम छोड़ देते हैं। लेकिन श्री सनातन गोस्वामी साधारण नहीं है, हैं? और कहते जो साधन भजन करते हैं ना, साधन में भी एक आनंद है, साधन में भी कहते दूसरे जो कर्म योग ज्ञान में कठिन है साधन, लेकिन जो भक्ति जगत में जो साधन है वो आनंद है। भक्ति जगत में साधन में भी आनंद है और सिद्ध अवस्था में भी आनंद है। इसलिए भक्त लोग साधनों को ही अपना जीवन सर्वस्व मान लेते हैं। क्यों, भक्ति जगत में साधन में भी भगवान का नाम में, उनकी सेवा में, उनकी भक्ति में। तीर्थ महाराज को देखो, अभी थोड़ा तबीयत थोड़ी इधर उधर हो गई, लेकिन तभी देखो उनका चैन नहीं पड़ा, सब कुछ वहां देखभाल करके फिर यहाँ पर आ गए, फिर यहाँ पर आ गए। क्या करते हैं, हाँ अभी महाराज जी सब्जी मंडी में गए थे अरन्नकूट के लिए, महाराज का थोड़ी तभी किसी कारण से है, लेकिन तब भी महाराज जी के अंदर में कितने उत्साह, देखो कितने उत्साह, सवेरे सबसे पहले उठेंगे, आरती में आएंगे और कथा में आएंगे, पूरा परिक्रमा की सारे एक एक बात को है नजर लगाते। बोले कारण क्या, बोले कारण है भक्ति जगत में जो साधन है ना, भक्ति जगत में जो सेवा है, इसलिए शास्त्र कहता है अतः श्री कृष्ण नामादि न भवेत ग्राह्य इंद्रियई सेवन मुखई जिह्वादो स्वयमेव स्फुर तत्व। इसलिए जब तक तुम्हारी सेवन मुखी वृत्ति नहीं होगी ना, सेवा में भावना नहीं रहेगी, तब तक भैया ये जिह्वा में कृष्ण नाम नहीं होगा। इसलिए जिसके अंदर में जितने सेवा वृत्ति, इसलिए भगवान कहते हैं वश्य कुर्वन्ती माम भक्त्या सत्पत्नी सत्पतिम यथा। जैसे एक पति व्रता नारी पति की सेवा करते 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 उसको इतना बसीभूत कर देती है, इतने बसीभूत कर देती है, सारा महीना काम करेगा और महीना की जो तनख्वाह ला कर किसको देता है, बोलो किसको देता है, पत्नी को देगा। अगर उससे 200 रुपया मांगना है ना, 1000 कैफियत देना पड़ेगा, इतना पैसा क्या करोगे, क्यों इतना पैसा मांग रहे हो, क्या होगा, बोले कारण क्या, बोले कारण वो सेवा
करती हैं। इसलिए सनातन गोस्वामी बोले नहीं, जब तक ये जीवन रहेगा तब तक मैं सेवा करते रहूंगा। तब कृष्ण ने यही पर बंसुरी बजाए, बंसी ध्वनि से गिरिराज शिला द्रवीभूत हो गया। कृष्ण अपना चरण का छाप लपटी बंसुरी और गैया का खूर उन्होंने देख करके बोले, अगर इसको चार बार परिक्रमा लगाओगे ना, गिरिराज परिक्रमा का फल तुम्हें प्राप्त हो जाएगा। अभी वही गिरिराज शिला वृंदावन में था, फिर यहाँ से श्री जयपुर में चला गया। अभी राधा दामोदर मंदिर में अभी वो शिला विद्यमान अभी भी है। कहते यहीं पर आप लोगों ने श्रवण किया, यहीं पर ये पारंग घाट है, यहीं पर ही उसी समय यहाँ पर श्री नौका विलास में यहीं पर गंगा, यहीं पर जो गंगा आप लोग दर्शन कर रहे हैं, कभी ब्रजवासियों के मन में इच्छा हुई दशहरा में गंगा स्नान करने के लिए जाए। अभी देखा सारे ब्रजवासी गंगा स्नान करने के लिए तैयारी है। कृष्ण ने देखा, देखो ये ब्रजवासी कितने भोले भाले, देखो तो सही हैं। कहते ये ब्रज धाम क्या है, रसखान कहते हैं। किरत सुता के पग पग में प्रयाग जहां, केशव के कली कुंज कोटि कोटि काशी है। गोपिनी की द्वार पे है बसत है हरिद्वार, बद्री केदारनाथ बसत दास दासी है। स्वर्ग अपवर्ग हम लेकर करेंगे किया, जान तो नहीं है हम श्री वृंदावन, हम श्री गोवर्धन वासी है। बोले देखो ये ब्रजवासी कितने भोले भोले, बोले कण कण में जहाँ प्रयाग है, केशव के कली कुंज कोटि कोटि प्रयाग, यहाँ पर काशी कोटि कोटि। और जब नंद बाबा कृष्ण को कहते लाला मेरे खड़ाऊ ले आओ, कन्या क्या करते हैं, ठुमक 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 कर चलते हैं, हाथों में नहीं उसको सर पर रख करके आते हैं। ये कृष्ण कौन है, ये गंगा है कौन? बोले कृष्ण का अंश के अंश के जैसे वामन देव, इनके चरण से ये निकली है श्री गंगा। लेकिन ये कृष्ण स्वयं कौन है, ये कृष्ण भगवान स्वयं ये कृष्ण है। बोले देखो जिस नंद बाबा का ज्योति में धारण करता हूँ, अगर नंद बाबा कभी पान खाते है ना, कृष्ण दोनों अंगुल से निकाल कर ना झूठन खाते है, कृष्ण उनको झूठन खाते है। और ये ब्रजवासी क्या कह रहे हैं, बोले मेरे चरणामृत जब मैं जिनका चरणामृत लेता हूँ, ये कहते मेरे चरणामृत में ये स्नान करेंगे। इसलिए ये ब्रजभूमि साधारण भूमि नहीं है, ये ब्रजभूमि चिंतामणि है, वृक्ष कल्प वृक्ष है। इतने में बोले बाबा कहाँ जाओगे, बोले लाला हमारी इच्छा हो रही है हम गंगा स्नान करने जाएंगे। बोले गंगा तो यहीं पर है, बोले कहाँ पर, बोले मेरे साथ में आना। सबके सब कृष्ण ब्रजवासियों को लेकर के यहीं पर आए और यहीं पर आकर के उन्होंने अपना मन मन में उन्होंने गंगा को उन्होंने स्मरण किया। स्मरण किया तो साक्षात मानसी गंगा यही पर प्रकट हुई, साक्षात मगरमच्छ के ऊपर में गंगा देवी यहाँ पर स्वयं प्रकट हुए। ब्रजवासी गंगा को नहीं, गंगा स्वयं ब्रजवासियों को दर्शन करते हुए अपना जीवन का धन्य किया। इसलिए हम जिस गंगा में नहाने जाते हैं ना, वो गंगा से करोड़ों गुण ज्यादा महत्व है, ये मानसी गंगा है। कहते वो गंगा में जितने नहाने पर जब जितने सुकृति, इससे करोड़ों गुण ज्यादा सुकृति मिलेगा अगर ये मानसी गंगा में नहाओगे। बोले क्यों, बोले वो गंगा तो कृष्ण के चरण से निकली, लेकिन ये गंगा कहाँ से प्रकट हुई, बोले प्रकृति ये श्री श्याम सुंदर के हृदय से ये गंगा प्रकट हुई, इसलिए उससे ज्यादा महत्व। और यहीं पर ही ब्रज गोपियां दूध दही लेकर के यहीं आया करते थी और जो आवाज लगाती थी, कृष्ण टूटे फूटे नाव लेकर के आ जाते थे, बोले तुमको मैं गंगा पार करा दूंगा। बोले देखो एक एक कर पार कराऊंगा, दो दो नहीं हैं। बोले कभी कभी कृष्ण कहते थे देखो मेरी जो नाव है ना, कल एक मन ही ढो सकता है, एक मन ढो सकता, मतलब अगर एक मन से अगर एक मन से अगर मेरे को भजन करोगे तो ये संसार से पार कर दूंगा। लेकिन इतने में उनको नाव में बैठा करके ना कृष्ण बीच में ले जाते हैं और नाव को जोर जोर से हिलाते हैं। जब हिलाते बोले देखो मेरे नाव तो एक मणि ढो सकता है। ललिता बड़े तो विचित्र, ललिता बड़े तो बातुल है, बोलने में बड़ा तेज है, प्रखरा है। बोले तू बोला नहीं कि मैं तो अकेले ही 3.5 मणि की हूँ, और ये गोपी देखो ये 4 मण की है, देखो ये गोपी का देखो ये 2.5 मण है, इसको देखो 2 मण है, और तुमने क्यों पहले नहीं बता दिया, तुम्हारा नाव एक मणि ढो सकता है। लेकिन गोपियां कृष्ण के मन की भावना समझते हैं। बोले देखो श्याम सुंदर, यद्यपि हम देखने में बहुत लगते हैं, लेकिन हमारा जो मन है ना एक ही है, मन हमारी एक ही है। क्यों, हमारी मन में तेरी सिवाय हमारी मन में और कोई नहीं बैठे है। कृष्ण कहते ठीक है मैं पार करा दूंगा। कृष्ण उनको लेकर के बीच में जब हिलाते हैं, बोले देखो तुम्हारी जो दूध है ना दही, ये बड़ा भोजन जल्दी जल्दी फेंको, उसको ही फेंक देते हैं। बोले अभी भी तुम लोग अलंकार बड़ा
भारी है, क्योंकि पहले माताएं सर से लेकर सर सिर सिर तक प्यार से लेकर सर तक अलंकार पहना कर पांच पांच दस दस किलो की, इसलिए बोले ये भी भोजन उसको भी फेंक दिए। पहले पहले माताएं जो कपड़ा पहनते थे ना सोने चांदी की एम्ब्रॉयडरी का काम, जिसमें पांच पांच दस दस किलो होता था, अभी भी तुम्हारी वस्त्र में भी ज्यादा भोजन है, तुम्हारा वस्त्र भी ढो नहीं सकता है। कृष्णा इनके साथ में हंसी दिलाई करते हैं, जब नाव को जोर से हिलाते हैं इतने में राधा रानी श्याम सुंदर को पकड़ लेती हैं, क्योंकि गोपियों की भावना क्या है, इनकी भावना क्या, इनके जुगल मिलन हम कब कराए। जब राधा कृष्ण की जुगल मिलन होता है यहीं पर जोग माया बीच में बड़ा सुंदर एक टापू सा प्रकट कर देती है, बड़े सुंदर कुंज बना देती है, राधा गोविंद कुंज में प्रवेश करते हैं और गोपियां मिल करके उनको जय जय राधा कृष्ण जुगल मिलन आरती का उत्तम सखी का उत्तम मदन मोहन रूप त्रिभंग सुंदर पीताम्बर सिखी भुज चूड़ा मनोहर ललित माधव वामी वृषभानु कन्या नील बसन गौरी रूपे गुण धन नाना विध अलंकार करी जल माल हरि मन विमोहन बदन उजोल विशाखा जी सखी अन नाना रागे गाय प्रिय नर्म सखी जत चामर डुलाय श्री राधा माधव पद सरसी जयासे प्रकटि विनोद सखी। इसलिए ये स्थान संपूर्ण लीला के द्वारा रंजित स्थान है, इसलिए हम लोग यहाँ प्रणाम करते हैं, यहाँ चरण धूल लगाओ, क्योंकि यहाँ का जो धूल चिंतामणि मतलब सारे चिंताओं को इच्छा को ये पूरी कर सकते हैं। बोले श्री सनातन गोस्वामी की, बोले श्री चकलेश्वर महादेव की, बोले श्री गिरिराज महाराज की। हरे कृष्णा। Now Uttam will speak in English, after that Sri Tithwa will speak something in Bengali. मेरा एक प्रश्न है, श्रीधर मैं ये बताया जब पुरुष लोग काम करते हैं आके पैसा अपने स्त्री को देते हैं और स्त्री से 100 रुपया में कितना किया क्या जरूरत है, जो शादी तो किया नहीं उनका कैसे पता चला, मारे शाम को उत्तर देंगे। अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि श्री गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। So by the godless mercy of Sri Guru and Vaishnavas performing our Sri Brajamandal Parikrama, especially this Govardhan Parikrama, we have assembled here the very important and significant place on the bank of Sri Manasiganga, and here we have darshan of Sri Haridev and Sri Chakrishwar Mahadev. Our Guru Pada Padma, when he used to arrive here, first he used to start our parikrama from Mathura, the mood was very warm there by speaking so much beautiful Harikatha about the pastime places of Mathura. He used to warm up the devotees. And when he comes to Vrindavan, then the mood becomes more intense, more warm. Visiting all the pastime places of Vrindavan, he enchanting the devotees by speaking very beautiful Harikatha. And when especially he comes to Giriraj Govardhan, then the mood was very top, very high. Everybody's heart becomes very like blossomed, because this Giriraj Govardhan is naturally very loving to all the devotees. And just like he is embracing all the devotees in his heart. Giriraj is very merciful. He is the Sarva Abhishta Pradata. And he is very friendly to all the devotees. Especially he used to serve Sri Krishna in all his aspects. Our Chakravarti Thakur
and Srila Rupa Goswami Pad in their prayers, they have glorified the qualities of Sri Giriraj Govardhan, how he is so merciful. And especially Sanatana Goswami, when he used to come here nearby his bhajan kutir is there, he used to observe very deeply in the pastimes of Radha and Krishna, how Radha and Krishna is performing very secret pastimes here in the bank of Sri Manasi Ganga and in the groups of Sri Giriraj Govardhan. During the pastimes of Krishna, this Govardhan was very beautiful, very decorated with beautiful kunjas and beautiful caves and the rivers, the waterfalls, and Radha Krishna used to play very beautiful amorous pastimes. Srila Rupa Goswami mentioned that Bindadvi Mandiratam Kandara Vrindai Kandesha Hindu Vanduvi Anandayatisam Vaidurja Bhai Nirjara Toyapi Soyam Pratya Samme Tom Kuru Giri Govardhana Purnam. Rupa Goswami is saying that Giriraj Govardhan, please fulfill all of my desires, means give me the chance of service to the lotus feet of Divine Kapur Radha and Krishna in this place of Giriraj Govardhan, who is providing all the favorable stimulations to the pastimes of Sri Radha Krishna. He is manifesting beautiful temples and very beautiful kandaras, the groves, the kunjas, and the beautiful waterfalls, the rivers, and the waters of the river are so crystal, so clean. Even they can see very clear. And Radha Krishna very happily plays the water pastimes here. And especially in this Manasi Ganga, the pastime took place, Chakravarti Thakur is glorifying that Jatreva Gangam Anunabhi Radha Aruja Madhetu Nimagna Nauka Krishna hi Radha nu galau bhavosa Govardhano me disatam abhishtam. That Giriraj Govardhan may fulfill all of my heartfelt desires by showing me these pastimes, how Radha Krishna was playing the boat pastimes here. We have heard from our previous speakers very nicely, very beautiful way, how Radha Krishna, especially Radharani with all of her sakhis, they used to come here with yogurts, the milk products to offer the Bhaguri Rishi, and they need to cross over this Manasi Ganga, and they were waiting for a boatman who can take them to the across the river. And on the other way, Krishna was waiting there, having a boat with him. And the gopis, when they calls for the help of the boatman, then the boatman, Krishna disguising as a boatman, he comes here, and all the gopis, they used to ride in the boat. And in the midst of this Manasi Ganga, which is very, very deep and very, very cold water and sweet water, and the midst of this Manasi Ganga, the Krishna knowingly shakes the boats, and all the gopis, they become very, very fearful. And they request the boatman, oh, please make the boat very calm and quiet, please ride the boat very nicely. But Krishna was very naughty and very cunning. He was trying to scare the gopis, that gopis can take some help from Krishna. And Krishna used so many words, like jogging words, oh, you are so fat, you are carrying so many heavy loads on your pots, you have to throw it away. And all the gopis, they used to throw one after another their milk pots, their yogurt pots, and their heavy cloths, their heavy ornaments. But still the boat was shaking again and again. And lastly, when the boat shakes so much, then Radharani herself embraced Krishna. So this pastimes took place, and Giriraj Govardhan is the witness of all these beautiful pastimes. In the last night, there was the discussion in our temple that how Giriraj, what is his swarup, and how he is serving Radha and Krishna. Pujapasi Varma Maharaj, he really very spoke very nicely, he reminding the modes of Sri Gurudev. Gurudev used to say that this Giriraj Govardhan is serving Radha and Krishna in such a secret way. No male person can serve like this. According to the mood of the devotee, they used to see the swarup of Giriraj Govardhan. Though our Goswamis, they have mentioned that Giriraj is Lord Krishna himself.
And some of our Goswamis, they are saying that Giriraj is the topmost devotee of Krishna, Haridas Varya. But our Gurudev's mood was very high. He used to say that no male person, no Das can serve Radha Krishna in a, such a secret way. That Govardhan performs, Govardhan is the witness of all of the very amorous pastimes of Radha and Krishna. That is why he must be serving Radha and Krishna in the form of a gopi. Where Radha Krishna plays without any hesitation. Pramada Madana Leela Kandare Kandarete Rachayati Navajuna Dvandam Asmin Amandam Iti Kila Kalanartham Lagna Kahata Dayurme Nija Nikata Nivasam Dehi Govardhanatvam. Raghunath Das Goswami also manifesting the same mood, that how Radha Krishna, they are without any hesitation, without any fear, without any shyness, they are performing very amorous pastimes, beautiful pastimes. No male person can see it. No male person can provide all these things. Sthala jala tala sasperi bhuduha chayacha pratipadam anukalam hantam sambardhayanga trijagati nija gotram sarthakam khyapayanme nija nikata nidvasam dehi govardhanatvam. In this way, this Giriraj Govardhan, he is showing us how to serve Divine Kapur Radha and Krishna in the very mood of the Braj Gopis. Even by seeing the mood of Giriraj Govardhan, the Braj Gopis, they become very surprised. Rupa Goswami mentioned that jasya utkarsa divhir vismita dhir braja devai bundai varja varnitam aste haridasyam chitrai junjan diti punjaim samakhilasam pratyasamme tvam kuru giri govardhana purnam. By seeing the extraordinary serving attitude of Sri Giriraj Govardhan, even the Braj Gopis, they becomes very surprised. They glorifying Giriraj Govardhan, you are Haridasa Varja. You are the best servant of Sri Radha and Krishna, servant of Krishna. Whatever we cannot do, Giriraj Govardhan is serving Krishna in this way. They are become very, very happy with Giriraj Govardhan. Sometimes they used to come and worship Giriraj Govardhan. Oh, you can fulfill our desires. You can make the opportunity to meet with Krishna in the groups of your Vrindavan, your caves of Giriraj Govardhan. In this way, Gurudev used to manifest very, very sweet moods in this place. He used to absorb very deeply. And we are very, very fortunate coming to this place under the guidance of Gurudev and Vaishnavas. Those are very, very high class Vaishnavas. And moreover, such type of pastimes, such type of siddhantas, such types of harikatha, we cannot find in anywhere else nowadays. Though there are so many peoples, they are performing parikama parties, they are performing their parikama, but such type of harikatha, such type of deep siddhantas, we can't find anywhere. So we are really, really very, very fortunate to coming to this place under the guidance of Guru and Vaishnavas. Even we don't understand, only by listening such harikatha from the lotus mouth of the Vaishnavas, then they one day will must, these pastimes will manifest in the heart. Maybe in this life, if we are sincere, it comes very soon. This sound vibration coming from the lotus mouth of the Vaishnavas, it will purify all of our existence. And it will manifest a greed in our heart to serve Divine Kapur Radha and Krishna in such a high way. So we are paying our pranams to this holy place of Giriraj Govardhan and begging his causeless mercy that one day I can become qualified to serve Divine Kapur Radha and Krishna under the guidance of Guru and Vaishnavas. Jai Shri Giriraj Maharaj ki jai, Manasi Ganga ki jai. Hare Krishna. এখন আমরা এই দিক হয়ে মুখারবিন্দে যাব, কারণ এখন আরো হরি কথা বলতে দেরি হয়ে যাবে আর লোকে রাস্তা ঘেরা হয়ে গেছে। Now we'll go this way, মুখারবিন্দ, turn right side, then মুখারবিন্দ। আমরা এখন ইধার সে